सब्सक्राइब करिए कमलनंदन मैकेनिक ज्ञान चैनल को और बेल आइकन को भी दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरे कमलनंदन मैकेनिक ज्ञान चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। देखो दोस्तों, ये अपना JS210 का अपना डीजल इंजन है, 6 सिलेंडर ईसुजी का इंजन। अभी हम आपको चेक करके घुमा के देखते हैं, इसका टाइमिंग के बाद चेक करते हैं इसका टाइमिंग क्या है। देन आपको जब हम इसका फिटिंग करेंगे तो आपको अगला पार्ट दिखाएंगे। हमारा फर्स्ट पार्ट है इंजन असेंबलिंग का। इसी तरह वीडियो बनाने के लिए